व्लॉग में आपका स्वागत है। तो आज का जो काम है वो देख सकते हैं, यहाँ पे एकदम न्यू पॉपलाइन जो है गाड़ी लगी हुई है और घर से काफ़ी दूर हमारी आज गाड़ी चल रही है। समझिए तकरीबन 10 किलोमीटर से ऊपर ही होगा, ज़्यादा ही, कम नहीं। और यहाँ लमसम 30-35 गाड़ी आज चल रही है ट्रैक्टर, जिसमें अभी रोड भी जाम होने की वजह से अभी पॉपलाइन जो है लगी हुई है। और दिखाते हैं कितना में अभी मिट्टी कटना है और कितना कट चुका है। और अभी एक भी गाड़ी नहीं, बस एक गाड़ी फंसी हुई है और बाकी सब जाम में लगी हुई है। दिखाते हैं वो आपको इस वीडियो में। गाड़ी के दिल्ली में लगे यहाँ पे देख सकते हैं कितने सारे जो है गाड़ी अभी लगी हुई है, पॉपलाइन का इंतज़ार कर रहे हैं। यहाँ पे 4 बीघा में पोखर बनेगा, उसके लिए यहाँ पे जो है काफ़ी सारी गाड़ी लगी हुई। देख सकते हैं यहाँ पे कितनी सारी गाड़ी लगी हुई है। तकरीबन समझिए 30-35 अभी फ़िलहाल गाड़ी आ चुकी है और अभी आना बाकी है। ये यहाँ पे लोडिंग अभी सिर्फ 2-3 गाड़ी में मिली है।
पर्ची नहीं गिरे।
मोहम्मद भाई रोजा रख के जो है देख रहे हैं, काम कर रहे हैं। मैं